हेलो गाइस, आज मैं बहुत दिनों के बाद व्लॉग बना रहा हूँ। तो आज मैं आपको अपना बच्चों का दिखाऊंगा फार्म। ये देखिए, इधर हमारी बकरी खड़ी हैं, उधर हमारा है फार्म, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, अब मैं आपको उधर लेके चलता हूँ। ये देखिए, अब इधर है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। उधर एक हमारा भी है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, पूरा वाइट कलर का है। ऐसे हमारे पास ये हमारे पिछले वाले भी थे। ये देखिए, इधर हमारी भैंसें हैं। ये देखिए, हमारा छोटा वाला बच्चा। इधर हमारे बहुत सारे छोटे छोटे कट्टे हैं। ये देखिए, इधर हमारे पास 15 बच्चे हैं। अभी ये इधर खड़े हैं, अभी ये खा नहीं रहे हैं। जब हम वो देखिए सैलेड डालेंगे तब खाएंगे। जैसे कि वो देखे पड़े हैं। ऐसे हमारे पास वंडा भी पड़ा है, मैं आपको दिखाता हूँ। और इधर हमारे पास तूड़ी भी है। मैं आपको पहले तूड़ी दिखा देता हूँ। ये देखिए, अब मैं आपको सैलेड की तरफ लेकर चलता हूँ। इधर सैलेड है, पर वो बंद बोरियों में है, अभी हम इनको खोल नहीं सकते। ये देखिए, ये हम उनका घास सही तैयार करने के लिए इधर हमने लगाई हुई है मशीन। इधर हमारी गाड़ी भी खड़ी है, वो सामने। ये देखिए, वो देखिए हमारा बैल। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दुआ में याद रखिए। तलहा फारूक।